नहीं है, अब बिल्कुल नहीं है अब बिल्कुल नहीं। अब घुटना ठीक ठाक है बिल्कुल। हाँ ठीक। अच्छा, आपकी रीढ़ की हड्डी एडजस्ट की थी? हाँ की है। तो जो जैसे आपके जॉइंट खींचे रीढ़ की हड्डी के, क्या आपको महसूस हुआ कि मेरी जॉइंट खींची? हाँ पूरी रीढ़ की हड्डी के जॉइंट खींची है, पूरी जॉइंट रीढ़ की हड्डी एडजस्ट की है। तो आप हाँ चलने में राहत है। अब चलने में राहत है। 82 साल की उम्र में आपने रीढ़ की हड्डी एडजस्ट कराई है? हाँ ठीक है, ठीक है। एडजस्ट कराने के बाद में आपको कैसा लगा? अब मुझे बहुत राहत में बहुत राहत मिली, हल्का हल्का। और जैसे बैक पेन काफी था, हाँ वो कम हो गया, वो कम है, काफी कम है। तो अपने जैसे उम्र दराज लोगों के लिए आप क्या कहेंगे? क्या वो ट्रीटमेंट ले सकते हैं? हाँ ट्रीटमेंट उन्हें लेना चाहिए। वो ये सोचते हैं कि हमारी हड्डी कमजोर हो जाती है 42 साल की उम्र में, क्या हड्डी टूटने का डर रहता है इसमें? हाँ ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। इस उम्र में भी ट्रीटमेंट ले सकती है। वरना मैं भी यही सोचता था उम्र का तकाजा है। उम्र का तकाजा। अच्छा ये बताइए, आपकी उम्र कितनी है? करीब 82 साल। 82 साल उम्र है। 82 साल में आप हमारे पास फुल बॉडी एडजस्ट कराने आए हैं। हाँ जैसे L4 5 भी एडजस्ट करा रहे हैं आप, हाँ। और C4 C5 C7 एडजस्ट कर रहे हैं। क्या आपने काउंटर पे 4000 रुपये जमा कर दिए? हाँ 4000 रुपये जमा कर दिए? जमा कर दिए। तो देखिए आपको नीचे नी में रिलैक्स हो गया आपका, आपके ये क्या नाम है साइड का, और आपके मतलब क्या नाम है नेक मतलब गर्दन। तो ये एडजस्ट करते हैं आपकी बॉडी को, आपको काफी रिलैक्स होगा। और ये हमें बहुत खुशी की बात है जो आप 82 साल की उम्र में, आप 82 वर्ष की उम्र में आप जो क्या नाम है रीढ़ की हड्डी को एडजस्ट कराने हैं। और इसी के अंदर बीमारी है, आप खुद नसों का काम करते हैं, आपको अच्छी तरह से मालूम है कि सारी बीमारी रीढ़ की हड्डी बैक लोअर बैक में है सारी। तो नहीं आ रही? नहीं, मामूली सी हो रही है। वो तो एडजस्ट करने में थोड़ी सी मामूली सी हो रही होगी। ठीक है, ये पैर काफी है आपका, देखिए है ना, ये काफी खिंचाव आ रहा है ना इसमें। हाँ खिंचाव खिंचाव नहीं आ रहा, बाद में शो करेंगे। ये भी चटकी है? नहीं नहीं कुछ। बैठ गई है आपकी जिससे साइड का, और इसने S1 बैठा दिया ये। ये कब से है आपको? काफी टाइम होगा, इन्हें काफी टाइम होगा। और मैं समझ सकता हूँ कि आपकी ये दबी हुई दिख रही है। ठीक है, ठीक ठीक ठीक। बहुत अच्छे। रीढ़ की हड्डी एडजस्ट की थी? हाँ की है। तो जो जैसे आपके जॉइंट खींचे रीढ़ की हड्डी के, क्या आपको महसूस हुआ कि मेरी जॉइंट खींची? हाँ पूरी रीढ़ की हड्डी के जॉइंट खींची है, पूरी जॉइंट रीढ़ की हड्डी एडजस्ट की। तो आप आवाज आई कुछ? आवाज आई, अटक रहा। अभी देखो कम है, अभी दिखाएंगे तो दोबारा देखो। हाँ अब ये देखो, चालू तो नहीं है?
ना मैंने देखे ही नहीं। ये देखिए, अब खिंचाव देखिए आप। अब नहीं, अब तो नहीं आ रहा। और हम यहाँ देख रहे थे आपके ऐसे। हाँ अब तो नहीं आ रहा कहीं। अब नहीं आ रहा, अब नहीं आ रहा है। ठीक है। अच्छा, ये खिंचाव और ये खिंचाव, ये खिंचाव और ये खिंचाव, ये नहीं आ रहा है कोई है? अब कोई खिंचाव अब नहीं खिंचाव नहीं आ रहा। अब कहीं दर्द आ रहा है आपके? है ना, अब नहीं हो रहा है। कहीं कोई? हाँ, चलने में राहत है, अब चलने में राहत है। 82 साल की उम्र में आपने रीढ़ की हड्डी एडजस्ट कराई है। हाँ ठीक है। ठीक है। एडजस्ट कराने के बाद में आपको कैसा लगा? अब मुझे बहुत राहत महसूस बहुत राहत मिली, हल्का हल्का आपको महसूस हो रहा है बॉडी को? हाँ, हल्का हल्का। और जैसे बैक पेन काफी था, हाँ वो कम हो गया, वो कम है, काफी कम है काफी। हाँ, अच्छा लग रहा है तुम्हें? हाँ अब अच्छा लग रहा है काफी। अच्छा बात है। तो अपने जैसे उम्र दराज लोगों के लिए आप क्या कहेंगे? क्या वो ट्रीटमेंट ले सकते हैं? हाँ, ट्रीटमेंट उन्हें लेना चाहिए। लेना चाहिए। आप कुछ नसों का काम करते हैं और आपसे बेहतर कोई समझ नहीं सकता, कोई जान नहीं सकता। वो ये सोचते हैं कि हमारी हड्डी कमजोर हो जाती है 42 साल की उम्र में, क्या हड्डी टूटने का डर रहता है इसमें? हाँ, ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है। तो लोग जो है मतलब ऐसा घबराए नहीं कि मैं 82 साल की उम्र है कि मैं ट्रीटमेंट नहीं ले सकता या मैं इलाज नहीं करा सकता। क्या उम्र का वो है तकाजा, तो वो इस उम्र में भी ट्रीटमेंट ले सकती है। वरना मैं भी यही सोचता था उम्र का तकाजा है। हाँ जी, उम्र का तकाजा। तो अब ऐसा लगेगा आपको कि जैसे 5-10 किलो वजन उतर गया आपकी बॉडी से, हल्का हल्का लगेगा आपको। ठीक है। मैं खुद ही इस उसमें था कि उम्र के तकाजे है, इसको तो कुछ हो ही नहीं सकता। नहीं, अब तो पता चल गया, हो सकता हाँ, है। बदन हल्का। वो नी का तुम्हारे बराबर के नी का ऑपरेशन कराया, फिर भी ट्रीटमेंट ले रहे हैं।